यारां द शौक चैनल में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त ठीक होंगे, बखैरियत होंगे। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त ठीक होंगे, बखैरियत होंगे। दोस्तों आवाज़ें कैसी लगी? दोस्तों आवाज़ें कैसी लगी? आवाज़ें पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा। इसके अलावा कमेंट्स लाजमी किया करें। चैनल पर पहली बार आने वाले भाई चैनल सब्सक्राइब कर लें और यारी की लिस्ट में शामिल हो जाएं, ताकि इसी तरह आप दोस्तों से मुलाकात होती रहे। तो ये है जनाब हमारे गांव का एक खूबसूरत सा मंज़र। तो बारिशों के बाद ये माहौल बना हुआ है जो कि काबिल तारीफ़ है, मगर हालिया बारिशों से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो मैं अभी ये मशरूम्स इकट्ठे कर रहा था, तो आज अचानक ही इतने ज़्यादा मशरूम एक दफ़े मिल गए मुझे।